दोस्तों, इंसान कामयाब होना तब शुरू हो जाता है जब वो दूसरों को नहीं बल्कि खुद को बदलना शुरू कर देता है। दुनिया में हर चीज़ मुमकिन है, बस अंदर से आवाज़ आनी चाहिए कि मैं कर सकता हूँ। और इसके लिए बहुत कुछ सीखना होगा, मुश्किलों से, बुरे वक्तों से। अगर आप सीखने के लिए तैयार नहीं हैं तो कोई आपकी मदद नहीं कर सकता। और अगर आपने सीखने का फैसला कर ही लिया है तो फिर कोई आपको रोक भी नहीं सकता। अगर तुम्हें हारने से डर लगता है तो तुम कभी जीत नहीं सकते। दरअसल डर वर कुछ नहीं होता, ये हमारे अंदर की सोच होती है जो हमें कामयाबी से रोकती है। इसमें दूसरों का कोई कसूर नहीं होता। तो इसलिए अगर तुम अपनी नाकामी की वजह दूसरों को मानते हो तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलतफहमी है। तुम्हारे हर मसले का हल सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे पास है और दूसरों के पास तो सिर्फ मशवरे होते हैं। इसलिए अगर दुनिया में तरक्की चाहते हो तो बहरे बन जाओ। दोस्तों, लोगों की बातों में आके अपना कीमती वक्त ज़ाया मत करो, क्योंकि अगर वक्त गुजर जाने के बाद इसकी कदर करोगे तो उसे कदर नहीं बल्कि अफसोस कहा जाता है। और याद रखना कि लोग वक्त के साथ साथ तबीयत नहीं बल्कि हैसियत देखते हैं। इसलिए जैसे तैसे ही सही, जिंदगी में कुछ ना कुछ तो जरूर बनो। अपने खिलाफ होने वाली बातों को ना, जो भी तुम्हारे खिलाफ बातें हो रही हैं, उन्हें खामोशी से सुन लो और कुछ मत करो, क्योंकि वक्त उसका बेहतर जवाब देगा। कभी किसी के साथ उम्मीद मत लगाओ, क्योंकि मंजिल तुम्हारी है तो मुश्किलें भी तुम्ही को बर्दाश्त करनी होंगी। ये भी जिंदगी का कड़वी सच्चाई है कि जिंदगी में मशवरे तो हर कोई देता है, मगर साथ कोई नहीं देता। इंसान की एक फितरत ये भी होती है कि जब वो किसी से मोहब्बत करता है तो उसे उसकी बुराई नहीं दिखती, और जब वो किसी से नफरत करता है तो उसे उसकी अच्छाई नहीं दिखती। तो अगर कोई आपकी अच्छाई को सच नहीं मानता तो उसे ना मानने दो। वो शक करता है आपकी सच्चाई पे तो करने दो, क्योंकि सच हमेशा सोने की प्योरिटी पे ही किया जाता है, ना कि कोयले के कालेपन पे। तो दोस्तों, याद रखना, कामयाबी एक सुबह की तरह होती है जो मांगने से नहीं बल्कि जागने से मिलती है। याद रखना, जिंदगी के सफर में जीतता वही है जिनकी सोच बड़ी होती है। तो दोस्तों, जिंदगी में वही कामयाब हुआ है जिसने वक्त की कदर की है। अब चाहो तो इसे सोना बना लो और चाहो तो इसे सोने में गुजार दो।